यह दादी माँ प्यारी सी बिल्ली पाली होती है। जब यह दादी माँ अपना कपड़ा वॉश करने जाती है तब प्यारी सी बिल्ली वॉशिंग मशीन में खेलते खेलते घुस जाती है और दादी माँ वॉशिंग मशीन को बिना देखे चला देती है। तब बिल्ली का एकदम से हालत खराब हो जाता है और वह म्याऊं म्याऊं चिल्लाने लगती है। दादी माँ को थोड़ा थोड़ा आवाज आ रहा है तो दादी माँ वॉशिंग मशीन देखी है, तब चश्मा लगा के देखी है तो वह तो बिल्ली होता है। तब फटाक उससे बाहर निकलती है। बिल्ली पूरा कलर हो चुकी होती है। फिर उसे दादी माँ अच्छे से नहलाती है। उसके बाद बिल्ली का तबीयत खराब हो जाता है। तब दादी माँ एम्बुलेंस को कॉल करती है। फिर एम्बुलेंस आ रहा है और दादी माँ एम्बुलेंस में चढ़कर बिल्ली को डॉक्टर के पास ले जा रहे हैं। उसके बाद दादी माँ रोटी रोटी बेहोश हो जाती है। फिर बिल्ली चल के दादी माँ के पास चल जाती है। उसके बाद बिल्ली और दादी माँ दोनों स्वस्थ हो जाती है और खुशी खुशी अपने घर आ जा रहे हैं।